After the process of replication and transcription, we have to study the process of translation. So for studying the translation, there is a major role that of the tRNA, that is the transfer RNA. So firstly, you should be aware of what is the structure of this tRNA, transfer RNA. T is small here, okay? The tRNA that has been specialized in forming the two of the recognition sites. This has two recognition sites and this has two of the loops. The main features of this, you remember, जब हमने ये post transcriptional changes किया था तभी मैंने आपको बताया था कि there are some of the modifications, ठीक है? तो वो modifications जो होती हैं, as for the recognition sites यहाँ पे बन गई हैं या जो loops बन गई हैं वो सारी कहाँ आती हैं? That is again coming under the transcriptional changes, post transcriptional changes, right? So there is the formation of the two recognition sites. That is a CCA OH 3 prime end site and an anticodon site. ठीक है, दो यहाँ पे recognition sites होंगी, लिख लीजिए इसको. This is the two of the recognition site. One is the site of amino acid binding. ठीक है, so this is amino acid site and another is anticodon site. That is a anticodon site, that which is a recognition, that which acts as the recognition site. Then there are two loops. The two loops are, one is TCI-C loop and another is DHU loop. TCI-C is also called as uridine, that is the polyuridine. TCI-C loop, that is also called as pseudouridine, pseudouridine. TCI-C loop, that is basically TCI-C is for the ribosomes binding, okay, and this DHU loop, that is a dihydrouridine loop, right? Dihydrouridine loop. So if we see to the structure of this tRNA ka structure agar hum dekhe, so it has the arms and the loops, arms as well as the loops, clear? The arm that which extends first 3 prime end se jo extend hote aa rahi hai, this has been modified forming the CAAOH group. Theek hai, what is this? It is the amino acid binding site. Then this site, this loop will be created further. There is a loop which is formed. Loop means aisa kuch rounded structure, okay? This is a round circle. This is a TCI-C loop on the right of the CCA site, amino acid site. ठीक है, this is the TCI-C loop or pseudouridine loop, or we also call it as the ribosome binding site. Ribosome binding site, you can write, this is the site for ribosome binding. And when you are drawing this, it comes on the right side of CCA loop. This is the CCA, not CAA, it is CCA. After this, there is the main arm, that is of anticodon. है ना, अभी हमने क्या बोला था, वहां पे recognition site है, anticodon site है. ये recognition site है anticodon. मैंने डॉटेड क्यों बनाई है, बिकॉज इन दोनों के बीच में, इन दोनों आर्म्स और उनकी लूप्स के बीच में एक एक्स्ट्रा स्मॉल आर्म भी आती है. ठीक है, सो वी शुड फर्स्ट ड्रॉ दिस एक्स्ट्रा स्मॉल आर्म. दिस इज द स्मॉल आर्म विद अ स्मॉल लूप लाइक दिस, एंड देन यू विल बी कंटिन्यूइंग फर्दर विद द नेक्स्ट, दैट इज द नेक्स्ट ऑफ दिस आर्म एंड द लूप, दैट इज एन एंटीकोडोन लूप एंड आर्म. So this is anticodon arm having the anticodon loop. This loop is called as anticodon loop. This is called as a recognition site. ठीक है, ये recognition site है and it has the three of the binding sites here. ठीक है, nitrogenous base के साथ, nitrogenous base यानी कि जो हमारा genetic codon आता है उसमें यहाँ पे three sites पे binding कर सके, ताकि ये इकट्ठा एक genetic code की information ले सके. ठीक है, so this is the anticodon site, clear?
Then comes the next, that is the further fourth loop, that is the on the left side of the CCA, amino acid binding site, that is the DHU loop. DHU loop. This DHU loop, that is an amino acyl tRNA synthetase loop. That is, it is an enzyme attachment loop site. ठीक है, synthetase लिखा ना मैंने यहाँ पे. Synthetase is what? That is an enzyme. ठीक है, AA hyphen, इसको ऐसे ही लिखना है, AA hyphen small tRNA, small t with RNA capital, synthetase, right? So this is the site for the enzyme. And what is the enzyme? That is a synthetase enzyme. This whole is the name of the enzyme, AA tRNA synthetase. Okay, that is the DHU loop. This continues further with the same amino acid binding site. This is where the amino acid will be binding. Clear? So this is the concept, that is the structure of the tRNA. How the tRNA has been arranged with its recognition sites, special recognition sites, and the special loops, how it has been made its structure. And it's this structure only that helps it to function for the process of translation further. Okay. This is the structure of the tRNA. There is also one question in your board that why the tRNA is called as an adapter molecule. In your NCERTs also, you will see that with the structure of the tRNA where they are describing, in the heading only they have written it in the bold that it is an adapter molecule. Why do we call it as an adapter molecule? What do you understand by the term adapter? Adapter is the one who adapts, है ना, जो अपनी सराउंडिंग के अकॉर्डिंगली अपने आप की चेंजेस करता है. अब यहाँ पे भी अडेप्टर क्या कर रहा है, टीआरएनए क्या करता है. नाउ व्हाट इज द चेंज, एक्चुअली डीएनए के ऊपर इंफॉर्मेशन है सारी, जो करेक्टर्स कोडेड है सारा जेनेटिक कोड की फॉर्म में डीएनए के ऊपर पड़ा है. प्रोटीन्स बनाने का काम डीएनए का नहीं है, किसका है, आरआरएनए का. ठीक है, आरआरएनए ने इंफॉर्मेशन मिलेगी, डीएनए से जो इंफॉर्मेशन मिलेगी आरआरएनए को, यानी राइबोसोमल आरएनए को, उसने उस तरीके की क्या है आगे ट्रांसलेशन कर देनी है, यानी प्रोटीन सिंथेसाइज कर देना. बट इसको इन्फॉर्मेशन कौन देगा, देके आएगा इसके पास इन्फॉर्मेशन टीआरएनए. ठीक है, सो डीएनए से, कल आपने वीडियो में भी देखा था, जो डीएनए है उससे ट्रांसक्रिप्शन हुआ और आगे बन गया जाके क्या, एमआरएनए. एमआरएनए सिंथेसाइज हुआ ना, एमआरएनए में जो भी चेंजेस पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन आई उसने एक स्ट्रक्चर बना दिया प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट से एमआरएनए. सो इन्फॉर्मेशन डीएनए की कहाँ गई, एमआरएनए में. एमआरएनए ने न्यूक्लियस के अंदर से उठाई इन्फॉर्मेशन और पोर्स से निकल के बाहर चला गया इनटू द साइटोप्लाज्म. नाउ देयर इज द टीआरएनए व्हिच इज फ्रीली प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म. एवरी टीआरएनए दैट गेट्स द इन्फॉर्मेशन, दैट इज रिसीव्स द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द साइटोप्लाज्म, है ना, दैट रिसीव्स द इन्फॉर्मेशन एंड इट ट्रांसफर्स इट टू द आरएनए. ये इन्फॉर्मेशन जो ये साइटोप्लाज्म में पड़े हुए हैं बहुत सारे टीआरएनएस पर, ये चार्ज हो जाते हैं जब ये इसकी इन्फॉर्मेशन उठा के लेके जाते हैं. कैसी इन्फॉर्मेशन, जेनेटिक कोड की इन्फॉर्मेशन. ठीक है, जेनेटिक कोडोन की जब इन्फॉर्मेशन टीआरएनए के ऊपर आ गई, जो जेनेटिक कोडोन इन्होंने आइडेंटिफाई किया है एमआरएनए से, एक ट्रिपलेट कोडोन आइडेंटिफाई किया एमआरएनए से, उसी के जैसा, मतलब वही वाली इन्फॉर्मेशन वाला अमाइनो एसिड यहाँ से उसके सराउंडिंग्स में से उठ के क्या आएगा, इस साइड पे आके अटैच हो जाएगा, इस साइड पे आके अटैच हो जाएगा, क्योंकि चेन बनाना है ना, अब आगे जाके पॉलीपेप्टाइड चेन बनाना है, तो एक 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 करके अमाइनो एसिड लेके जाए जाएंगे. सो इसको हम अडेप्टर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये वहां से उस अमाइनो एसिड को उठाता है, खुद चार्ज यानी कि एक्टिवेट हो जाता है, एंड देन इट टेक्स इट टू द आरआरएनए, राइबोसोमल आरआरएनए के पास ले जाता है, वहां जाके अपने इस अमाइनो एसिड को छोड़ेगा और वापस फिर आ जाएगा वही वाला टीआरएनए टू गेट सम मोर ऑफ द अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल्स. ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन अमाइनो एसिड को उठाने का और उसको बाद में पॉलीपेप्टाइड चेन में लेके जाने का काम जो ये कर रहा है, दैट इज बिकॉज ऑफ दिस इट इज कॉल्ड एज द अडैप्टर मॉलिक्यूल. ओके, सो दिस इज एन अडैप्टर मॉलिक्यूल टीआरएनए, बिकॉज दिस कैरीज द इंफॉर्मेशन, और यू कैन राइट दिस हेल्प्स इन
ट्रांसफरिंग द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द अमाइनो एसिड्स. ठीक है, इट हेल्प्स इन ट्रांसफरिंग द इंफॉर्मेशन ऑफ द अमाइनो एसिड्स टू द राइबोसोम्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द पॉलीपेप्टाइड चेन्स. ठीक है, सो दिस इज द टीआरएनए स्ट्रक्चर एज वेल एज द क्वेश्चन. What are the various recognition sites or the loops or why it is called as a adapter molecule, right? So after this, there is a role of tRNA in bringing these amino acids to the site of the ribosomal RNA for the formation of the polypeptide chains. Clear? So what is that now? That involves the further third process from this chapter we are going to read. That is the process of translation. The process of translation. What is the process of translation? Translation means the formation of proteins, formation of the polypeptide chains, proteins ka banna. That is what? That is called as a process of translation. Now, as we studied it for the replication, we studied for the second process, that is transcription, that there are several of the steps which are involved. So are here, that is in the process of translation, the steps will be involved. The very first thing which needed to be activated, sabse pehle replication mein deoxyribonucleotides activate hue the, transcription mein ribonucleotides activate hue the, translation mein kaun activate hoga sabse pehle, jisne jaake judna hai wahi cheez activate hoti hai. To kya cheez yahan pe activation hogi? Amino acids. So the very first step is activation of amino acids. One thing that in your NCERTs you will not get the steps as such. जो मैं यहाँ पे आपको steps और sub steps इसके बना के दे रही हूँ, ये same to same NCERT में नहीं मिलेंगे. But for producing your this answer, you can use these steps in the form of the steps when you explain the process. It becomes very easy to be checked and as well as it becomes scoring. ठीक है, सो यू शुड यूज द स्टेप्स राइट. नाउ हाउ दिस अमाइनो एसिड इज एक्चुअली गेटिंग एक्टिवेटेड, द अमाइनो एसिड विच हैज टू बी एक्टिवेटेड, विच अमाइनो एसिड हैज टू बी एक्टिवेटेड विच इज रिक्वायर्ड एज पर द स्ट्रैंड ऑफ द एमआरएनए. ठीक है, एमआरएनए जैसे है, इससे पहले थोड़ा सा आपको राइबोसोमल स्ट्रक्चर पता है, दैट देयर आर राइबोसोम में देयर आर टू सब यूनिट्स. And for the eukaryotic cell, that is ATS ribosomes we have in the eukaryotic cells, and the ATS ribosome that have the two of the subunits, one larger and one smaller. And the larger subunit is of 60S and the smaller subunit is of 40S. But when these two subunits they join together, they are not actually joining, they are leaving a groove somewhere in between. ठीक है, जैसे अगर हम अपने हैंड्स से बनाए इसको, सो हाउ इट इज मेकिंग, लाइक दिस इज वन ऑफ द स्मॉलर सब यूनिट्स लेट्स से एंड दिस इज द लार्जर. सो व्हेन दे टू अकंपनी विद वन अनदर और दे गेट एसोसिएटेड विद वन अनदर, हाउ दे फॉर्म दिस एसोसिएशन, दे आर लॉक्ड लाइक दिस? नो, दे आर लॉक्ड विद सम ऑफ द ग्रूव्स इन बिटवीन. अगर आप हमारे पाम्स में देखो, जब इसको बंद करते हैं तो वो फुल 100% बंद नहीं होता. ठीक है, सो देयर इज अ गैप विच इज लेफ्ट इन बिटवीन. So that gap, that groove is created similarly here in the two of the subunits from the ribosomes. So if it is eukaryotic, then there is 60S larger subunit and 40S smaller subunit. Otherwise, if it is a ribosome from the prokaryotic cell, then it will be 70S ribosome. And for 70S ribosome, there is, what is the configuration? It is 50S larger subunit and 30S as the smaller subunit. Okay, now the mRNA strand, like let's say this is the mRNA strand. mRNA has all the nitrogenous coding on it, genetic codons ki form mein coding hai iske upar. Theek hai, mRNA mein aapne ye bhi padha tha that there is a G capping, methylated G cap, guanosine G cap yahan pe present hai and poly A tail present hai. ठीक है, सो फ्रॉम द साइट ऑफ इट्स कैप, कैपिंग इज द स्टार्टिंग साइट, है ना. सो कैप साइट से इट स्टार्ट्स गोइंग थ्रू दिस साइट, दैट इज फ्रॉम द ग्रूव ऑफ द आरएनए. ओके, अब यहां पे
mRNA में सबसे पहला जो एक स्टार्टिंग कोडोन होगा, सबसे पहला क्या होगा, स्टार्ट कोडोन होगा जिससे ये प्रोसेस में आगे स्टार्ट होना है ना। आपको याद है जब हमने ट्रांसक्रिप्शन पढ़ा था तो हमने एक प्रोमोटर और एक टर्मिनेटर लास्ट में लोकेट किया था। प्रोमोटर वहां पे जो था वो AUG या GUG था, है ना। वहां पे प्रोमोटर जो था जिसके लिए ये प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बना, दैट वाज ईदर इन द फॉर्म ऑफ AUG और इट वाज इन द फॉर्म ऑफ GUG। AUG ऑल्सो कोड्स फॉर मेथियोनिन एंड दिस GUG ऑल्सो कोड्स फॉर वेलिन। When they were there in the promoter zone for the start or initiation of the transcription process, at that time these two were taken as start codons. अब यहाँ पे starting कौन दे रहा है? G cap दे रहा है, तो starting तो नहीं चाहिए इसको, starting नहीं चाहिए तो पहला वाला codon तो वही उठा के लाया ना, ये information तो वही वाली है AUG वाली, suppose AUG था या GUG था, जो भी information तो वो वाली लेके आया ना AUG की। So यहाँ पे AUG is no further be you can say used as a start codon, it will be rather used for the formation of this methionine, for the production of the methionine amino acid is chain ke upar sabse start pe lagega, that will be a methionine if it is AUG. samajh aa gayi, theek hai। So sabse pehle usko ek site dikh rahi hai tRNA ko, that is a AUG site। अब AUG के लिए यानी मिथ्योनिन का जो एक अमाइनो एसिड है उसको चार्ज करके, ये अमाइनो एसिड जो मैंने लिखा मिथ्योनिन, मिथ्योनिन को चार्ज करके उठा के लेके आएगा, tRNA अपने साथ जोड़ेगा और फिर उस साइड पे जाके मतलब प्लेस हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया इतना बात, राइट। तो अमाइनो एसिड को उठा के लेके आने के लिए इसको पहले हमें tRNA से बाइंड करवाना पड़ेगा, tRNA और अमाइनो एसिड का एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा जिसके साथ बाद में ये आगे फर्दर एक्टिवेट होके चार्ज होके फिर ये उस साइड पे जाके लग जाएगा, ठीक है। सो हाउ नाउ दिस इज बिकमिंग फर्स्टली एक्टिवेटेड एंड देन चार्ज्ड, दोनों के स्टेप्स अलग अलग है। पहले आपको अमाइनो एसिड को एक्टिवेट करना है, फिर इसकी चार्जिंग करनी है। सो अमाइनो एसिड इज गेटिंग चार्ज्ड विद द हेल्प ऑफ ATP विच विल बी प्रोवाइडिंग एनर्जी, also an enzyme that is called as, abhi humne likha tha amino acyl tRNA synthetase, this is an enzyme jo abhi humne likha tha, that is on the right hand side loop, theek hai। So amino acyl tRNA synthetase loop ke sath tRNA synthetase enzyme ke sath this is going to be activated, the amino acid is going to be activated, also it requires the diketionic ions, that is the magnesium ions, okay। So next it also requires the magnesium ions, as a result what is going to be formed is amino acid, that is AA, maine isliye bracket mein likha tha, this is going to form a complex with the ATP jo yahan pe hai, that is the adenylic acid, this will be losing the two phosphates and coming in the form of AMP, along with this this is also going to attach this amino acyl tRNA synthetase enzyme। to hum yahan pe itna lamba nahi likhenge, simple likhenge E, theek hai। as a result of all this when coming together there will be the formation of this complex, right। what is this complex known as or can be called as, it is amino acid adenylate or adenylic acid enzyme complex, right। now there is also the loss of these two of the phosphates, so you will be also writing the two of the phosphates which are lost afterwards, inorganic phosphates, right। pyrophosphatase enzyme aayega, dono ko bilkul alag alag kar dega, that is an enzyme separating out the phosphates, theek hai, clear। ab yahan pe aap dekh rahe ho is reaction mein kahin pe tRNA nahi aaya, अभी तक सिर्फ हमने अमाइनो एसिड को एक्टिवेट किया है, एक कम्प्लेक्स में ले गए हैं, और आपने 11th में पढ़ा था कि जो एंजाइम होता है दैट इज यूज्ड जस्ट टू फासन अप द रेट ऑफ द रिएक्शन एंड आफ्टर द रिएक्शन रेट व्हेन इट इज इंक्रीज्ड इट इज रिलीज्ड आउट एज सच विदाउट एनी चेंज, है ना, नो चेंजेस एंड विदाउट एनी चेंज द एंजाइम विल बी कमिंग आउट। सो सेम इज हैपनिंग हियर इन द सेकेंड स्टेप, दैट इज चार्जिंग ऑफ tRNA। अब tRNA को चार्ज कर रहे हैं हम, ठीक है,
बेटा इसको ध्यान से सुनो प्लीज, एंड इफ यू गेट एनी क्वेश्चन एनी कंफ्यूजन एट द लास्ट यू कैन प्लीज कंसर्न मी राइट. दिस इज चार्जिंग ऑफ द टीआरएनए. नो हाउ दिस टीआरएनए इज गोइंग टू बी चार्ज्ड. द टीआरएनए इज गोइंग टू कम इन कंटैक्ट विद दिस कम्प्लेक्स, है ना, इस कम्प्लेक्स के कंटैक्ट में आएगा. एज अ रिजल्ट एएमपी भी निकल जाएगा, एंजाइम भी निकल जाएगा, और बाकी क्या बचेंगे, टीआरएनए एंड अमाइनो एसिड. सो यू राइट दिस रिएक्शन, दिस इज अमाइनो एसिड एएमपी ई, दिस इज अ कम्प्लेक्स पूरा, ठीक है, अलोंग विद टीआरएनए व्हेन इट इज कमिंग इन कंटैक्ट विद दिस. वॉट नेक्स्ट, दिस इज गोइंग टू फॉर्म द कम्प्लेक्स ऑफ अमाइनो एसिड विद टीआरएनए, एंड दिस व्हेन जॉइंड टुगेदर वी विल नॉट बी कॉलिंग द टीआरएनए एज सिंपल टीआरएनए, दिस विल बी फर्दर नाउ कॉल्ड एज अ चार्ज्ड टीआरएनए. दिस इज टर्म्ड एज अ चार्ज्ड टीआरएनए. अलोंग विद दिस, दिस एनर्जी फॉर्म एंड द एंजाइम व्हिच इज लेफ्ट, दे आर रिमूव्ड आउट फ्रॉम द कम्प्लेक्स. क्लियर, right? These are the two initial steps before the actual start of the translation. The actual start of the translation that again requires three of the steps, that is the initiation, elongation and termination. So that initiation, elongation and termination steps are required in this, which will be starting after the charging of the tRNA. Clear, done? Any question from the two steps? Then we will continue with the initiation. Initiation, elongation and termination mein, I'm just going to describe it through this particular diagram. Here in this ribosome, we can see that there are three prominent sites of the ribosome. ठीक है, तीन sites हैं. Sites क्या हैं? मतलब areas located हुए हैं इस तरह से. That in the middle there is one site, then to its left there is one site, and to its right there is one site. You can say like this. ठीक है, तीन sites. What are these three sites? We call them as E, P, and A site. Ribosome के ही structure को three prominent sites में distinguish करके हम इसको study कर रहे हैं. That is, we call it as EPA site. EPA sites. ठीक है. Now, what is this EPA site? The first and the foremost जो process starting है, ठीक है, translation का जो process का start है, वो कहाँ से होना है? From the P site. This mRNA that went inside the group, and now here is the first site, that is of methionine. वो जो methionine का site बनाया था, वो मैं P site पे बना रही हूँ. Just look onto the screen. Don't write anything. This you will write up afterwards with your understanding, whatsoever you understood. You can write it out, right? अभी समझ लो. एक बार समझ लो इसको. EPA site पे सबसे पहले ये G cap है, तो ये G cap यहाँ पे पहुँच गया, और methionine का जो code है वो आ गया P side, P middle side, ठीक है. यहाँ पे जब ये कोड को identify किया चार्ज tRNA ने, मैंने अभी start ही इसको methionine से किया था, तो amino acid जब आके tRNA के साथ, कौन सा amino acid आ रहा है? methionine. methionine amino acid attached आ रहा है tRNA के साथ, और ऐसा जो चार्ज है, मतलब locating its own code, उसके हिसाब से जो tRNA आया, let's say I'm just making the rough sketch for this. This is the tRNA having the coding for the, this is the tRNA and above it, ये tRNA बीच में, ऊपर इसमें जो एक amino acid लगा है वो कौन सा है? methionine. ये मैंने जो यहाँ attach किया, this is what, this is M, methionine. Okay, now it will be getting the pair of this, anticodon side से इसने pair किया, उसने देखा कि this is the only side, okay, it got fixed for a particular while here on the P side. Now in the meanwhile, the next codon will be identified. जब तक ये P site पे पड़ा है, पहला, सबसे पहला जब start हो रहा है, that is the primary site जो आ रही है, वो ये वाली आती है P site, ठीक है. इसके बाद next amino acid जो है, ये आके जुड़ेगा और locate करेगा next जो mRNA का sequence है. mRNA का next sequence कौन सा है? ये तीन genetic codons, ठीक है, तीन यहाँ पे जो triplet codon आ रहा है next का, ठीक है, उसको भी आइडेंटिफाई किया. वहां पे भी कोई ना कोई अमाइनो एसिड प्रोड्यूस हो रहा होगा, आइडेंटिफाई हो रहा होगा. उस अमाइनो एसिड से इंफॉर्मेशन उठा के, उस अमाइनो एसिड के साथ बॉन्ड करके टीआरएनए वापस फिर से एक और आ गया,
एंड वेयर इज दैट जेनेटिक कोडोन? इट इज एट द ए साइट. सेकेंड वाला जो है वो ए साइट पे होगा ना. तो यहाँ पे भी एक और टी आर एन ए आ गया जो एंटर किया है ऑन द अमाइनो एसाइल एसेप्टर साइट. दिस इज ए मीन्स एसेप्टर, जो एक्सेप्ट करेगा, मतलब बाहर से जो चीज आएगी टी आर एन ए की वो हमेशा ए साइट पे आएगी. सिर्फ पहली वाली पी पे आ रही है, बाकी सारी जितनी आएंगी ए साइट से एंटर करेंगी. ठीक है, ए पे एक्सेप्ट होंगी. अब ये दूसरा टी आर एन ए आ गया. ठीक है, दूसरे टी आर एन ए में एक और नंबर टू नाम का कोई भी जो भी हमारे पास अमाइनो एसिड है वो आ गया. समझ गए, दो दिख रहे हैं आपको एक साथ टी आर एन ए, चार्ज टी आर एन ए हैविंग देयर प्रॉपर सिक्वेंस्ड अमाइनो एसिड्स ऑन देम. नाउ व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द वन फ्रॉम द पी साइट जो पहला अमाइनो एसिड है उसका सी ओ ओ एच एंड जो है, ठीक है, कार्बोक्सिल ग्रुप, और जो ए साइट पे है उसका अमाइनो ग्रुप NH2 ग्रुप. समझ गए, इन दोनों ने क्या करना है, बॉन्ड अप कर जाना. इन दोनों ने बॉन्डिंग शो करनी, दोनों बॉन्ड करेंगे. दिस इज मेथियोनिन एंड दिस इज सम अमाइनो एसिड नंबर टू. दोनों ने बॉन्ड कर दिया. जब बॉन्ड करा ए वाला वहीं पे है, पी वाले ने, समझो इसको, पी वाला जो टी आर एन ए है इसमें से मिथोनिन हट जाएगा. हट गया ना, ये दोनों बॉन्ड हो गए. अब ये दोनों बाइंडिंग हो गई. जस्ट वन टू मिनट्स मोर बचे, जस्ट लिसन एंड डोंट लीव द क्लास. यहाँ पे बॉन्ड बन गया, पेप्टाइड चेन बन गया, पेप्टाइड बॉन्ड आ गया यहाँ पे इन दोनों के बीच में. सी ओ एच एन एच टू कौन सा होता है, पेप्टाइड बॉन्ड. ठीक है, तो यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड आ गया. अब ये वाला टी आर एन ए फ्री है, पहला वाला पी साइट वाला फ्री है. क्यों फ्री है, क्योंकि इसने अपना मिथुनिन यहाँ इस चेन में लगा दिया और ये टी आर एन ए निकल जाएगा ई साइट से. ई इज एन एग्जिट साइट, एग्जिट मतलब दिस विल बी रिमूविंग आउट द टी आर एन ए फ्रॉम ई साइट. क्लियर हो गया, ई साइट से ये वाला टी आर एन ए निकल गया. अब बचा क्या वहां पे, ये वाला टी आर एन ए तो हट गया, ये हट गया. एक टी आर एन ए पड़ा है जो ए साइट पे है और उसके ऊपर दो अमाइनो एसिड्स अटैच्ड हैं. सेकेंड स्टेप इनिशिएशन हो गया जब ये पी पे आके लगा और सेकेंड वाला ए पे लगा. इलोंगेशन में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप इलोंगेशन में क्या होगा, यहाँ पे जो राइबोसोम्स ग्रूव है बिकॉज ऑफ दैट इट विल टेक अ शिफ्ट. ठीक है, दिस विल टेक अ शिफ्ट एंड द टी आर एन ए विच वॉज ऑन द ए साइड विल नाउ बी मूव्ड टू पी साइड विद एन एंजाइम विच इज कॉल्ड एज ट्रांसलोकेज. ट्रांसलोकेज एंजाइम है और ये इसको ट्रांसलोकेज, ठीक है, ट्रांसलोकेज. तो ये एंजाइम क्या करेगा, ए साइट से हटा के इस चार्ज टी आर एन ए को पी पे ले जाएगा, देयर बाय वैकेटिंग ए साइट. अब ए खाली हो गई ना, पी के ऊपर आ गया. यहाँ पे एक टी आर एन ए है और उसके ऊपर अब दो ऐसे चेन में लगे हुए अमाइनो एसिड्स. ए साइट खाली है, दिस इज द ए साइट विच इज नाउ फुली एम्प्टी. नाउ अगेन द थर्ड ऑफ दिस पेयर जेनेटिक कोडोन विल बी रेड एंड अ न्यू ट्रांसफर आर एन ए विद द चार्ज अमाइनो एसिड साथ लेके चार्ज टी आर एन ए एक नवा आएगा और कौन सी साइट पे लगेगा, एक्सेप्टर साइट पे. हमेशा एक्सेप्टर साइट पे आके लगेगा, सिर्फ पहला वाला है जो पी साइट पे लगेगा. ठीक है, जब ये एक्सेप्टर साइट पे आ गया फिर से इसके पास थर्ड अमाइनो एसिड आया, थर्ड आ गया ना अमाइनो एसिड. अब ये सेकेंड और थर्ड आपस में बॉन्ड करेंगे, सेकेंड और थर्ड बॉन्ड करेंगे. अगेन ये वाला टी आर एन ए लीव कर देगा, ये टी आर एन ए शिफ्ट हो जाएगा. ऐसा ही प्रोसेस वापस चलता जाएगा एंड द चेन कीप्स ऑन इलोंगेटिंग. दैट इज द सेकेंड स्टेप ऑफ इलोंगेशन. व्हाट इज दैट सेकेंड स्टेप ऑफ इलोंगेशन, द चेन इज इलोंगेटिंग. हाउ इट इज इलोंगेटिंग, बिकॉज ऑफ दिस शिफ्ट फ्रॉम ए टू पी साइड द टी आर एन ए दैट मूव्स हियर. जो पहले पी पे था वो ई साइड से निकल जाएगा, फ्री हो जाएगा और वो वापस फिर से चार्ज होके कोई और अमाइनो एसिड उठा के लेके आए. ठीक है, क्लियर हो गया. एंड में, लास्ट में टर्मिनेशन कैसे होता है, टर्मिनेशन में इफ यू रिमेम्बर आपने ट्रांसक्रिप्शन में पढ़ा था कि लास्ट में टर्मिनेटर जोन आता है, टर्मिनेटर रीजन आता है. उस टर्मिनेटर रीजन में यूएए, यूजीए, यूएजी कुछ भी हैं, पर वो जो तीन एम्पल, ओकरे और ओपल आपने पढ़ा था, उन तीनों में यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है स्टॉप कोडोन्स में से जो किसी ना किसी जेनेटिक कोड आगे अमाइनो एसिड को कोड करता हो, है ना.
स्टॉप कोडोन्स अमाइनो एसिड को कोड नहीं करते हैं, यहाँ तो करते थे वहां नहीं करते हैं. तो यहाँ पे जब ये लास्ट टर्मिनेटर जोन पे आएगा, जब आगे आगे रीड करता हुआ निकलता जा रहा है एमआरएनए ग्रुप में से, टर्मिनेटर रीजन को जब ये स्टडी करेगा यानी इसको कोड करेगा, कोई भी और अमाइनो एसिड यहाँ आके प्लेस नहीं हो पाएगा क्योंकि वो कोड ही नहीं करता. जब अमाइनो एसिड प्लेस नहीं हुआ, इट विल बी हेंस डिलीटिंग दिस पर्टिकुलर चेन, दैट इज द पेप्टाइड चेन. और ये जो पूरा पेप्टाइड चेन बन गया, ये क्या है, ये प्रोटीन बनता जा रहा है, सिंथेसाइज होता जा रहा है फर्दर. ठीक है, सो दिस इज द होल प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन. एनीवन हैविंग एनी डाउट कैन प्लीज आस्क मी. एंड वन थिंग मोर, यू प्लीज गो थ्रू दिस पर्टिकुलर टॉपिक जस्ट नाउ. आपके पास अभी ब्रेक है, टाइम है, 5-10 मिनट्स निकालिए और अपनी बुक में से एक रीडिंग दे लीजिए इसको अभी, सो दैट ये आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए हाउ दिस ईपीए साइट्स आर वर्किंग. एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. यू गेट टू हैव दिस क्वेश्चन ऑफ 2 to 3 marks अलोन डिस्क्राइबिंग द प्रोसेस ऑफ इलोंगेशन. ट्रांसलेशन में से कला इलोंगेशन का प्रोसेस ही है सारा कुछ जो है. ठीक है, इनिशिएशन सिर्फ वो मिथियोनिन था, टर्मिनेशन सिर्फ वो लास्ट है, पर बाकी सारा कुछ इलोंगेशन है और वो ही सबसे इंपॉर्टेंट है. 3 marks में कला यही क्वेश्चन आता है. ठीक है, एनीबडी हैविंग एनी क्वेश्चन? एंड टिल देन आई ऑल्सो टेक योर अटेंडेंस.